आवाज़ शुरू हो जाती है और सुई फंसने लग पड़ती है। तो हम ये इसका व्हील घुमा रहे हैं, ये आवाज़ चेक करें। पकड़कर इसको आपने एक दो दफ़ा घुमाना है, ठीक है। तो आप घुमाएंगे तो ये आसानी से खुल जाए। तो इसको खोल कर आपको बताते हैं कि किस वजह से ये आवाज़ करता था। ये दोस्तों इसकी डावल आ गई, ठीक है। गेयर ऑयल भी इसको बोलते हैं। तो हमने इसको थोड़ा सा इसमें ग्रीस भी इसके अंदर हमने थोड़ी सी लगानी है। दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है कि मोटरसाइकिल का स्पीडोमीटर जो है जब 20 या 30 की स्पीड पर जाता है तो इसकी आवाज़ शुरू हो जाती है और सुई फंसने लग पड़ती है। तो हम ये इसका व्हील घुमा रहे हैं, ये आवाज़ चेक करें। आप देख सकते हैं कि इसकी जो स्पीडोमीटर की सुई थी ऊपर जाके फंस भी गई है और आवाज़ भी कर रही थी, बहुत ज़बरदस्त किस्म की आवाज़ कर रही थी। तो आज हम इसी आवाज़ को ख़त्म करने का तरीका आपको बताएंगे। मीटर खोल लिया है, मीटर खोल के उसके बाद आपने 5 पेज खोलने, 1 2 3 4 5। तो अब हमने इसके पेज खोल लिए हैं, तो इसको अब बाहर निकालेंगे। मीटर बाहर आ गया और इसके ये जो 2 पेज हैं ये भी हमने खोल लिए हैं। तो हमारी जो मोटरसाइकिल इसकी मशीनरी थी ये हमने ओपन कर ली है। तो आपने दोस्तों इस सुई को खोलने के लिए इसका तरीकाकार है, इसका जो अंदर से इसकी जो मेटल है इसको आपने इस तरह पकड़ना है, पकड़कर इसको आपने एक दो दफ़ा घुमाना है, ठीक है। तो आप घुमाएंगे तो ये आसानी से खुल जाएगी। तो इसके 2 पेज खोल लिए। इसका ये जो डावल है इस डावल को रिमूव करें वो तो खोलेंगे। तो इसको खोलकर आपको बताते हैं कि किस वजह से ये आवाज़ करता था। प्लास की मदद से इसको आपने पकड़ के खोल लेना है। तो दोस्तों आपने बहुत एहतियात से खोलना है। ये इसका छोटा सा एक नट आ गया और इसकी अपनी ये नीचे से डावल आ गई। ये दोस्तों इसकी डावल आ गई, ठीक है। तो अब हमने इसके अंदर सीएल और ग्रीस को मिक्स करके लगाना है, ठीक है। इसके अंदर और इसके भी अंदर हमने ग्रीस और सीएल को मिक्स करके लगाना है ताकि इसकी जो आवाज़ आ रही थी ये आवाज़ ख़त्म हो जाए। ये इसके अंदर आवाज़ इस वजह से कर रहा था कि ये चीज़ें अंदर से खुश्क हो जाती हैं। इसके अंदर ग्रीस और सीएल होता है ना मिक्स होकर, तो ये खुश्क हो जाती है तो फिर ये आवाज़ करने लग पड़ती है। तो ये जब तार हो जाएगी ग्रीस और सीएल लगने से, मिक्स होने से, तो इसकी आवाज़ ख़त्म हो जाएगी। इसको सीएल बोलते हैं जो गाढ़ा ऑयल होता है, ठीक है। गेयर ऑयल भी इसको बोलते हैं। तो हमने इसको थोड़ा सा इसमें लगाना है, ज़्यादा इसमें नहीं लगाना, ये बस ये चीज़ हमने इसमें डालनी है, ठीक है। और उसके बाद हमने इसके अंदर ग्रीस डालनी है। ये हमारे पास ग्रीस है, ठीक है। ग्रीस भी इसके अंदर हमने थोड़ी सी लगानी है, ये चीज़ बस इन दोनों को हमने अब मिक्स कर लेना है। ग्रीस इस वजह से कई लोग होते हैं खाली ग्रीस लगा देते हैं मिक्स करके। तो ग्रीस लगाने से ये होता है कि इसके अंदर ग्रीस जम जाती है और मीटर जाम होने का ख़तरा होता है। तो इसका लिक्विड बन गया, ठीक है। ग्रीस और सीएल को हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। इस डावल के अंदर भी ग्रीस को भरना है और ये जो हमने डावल इसकी निकाली है इसके अंदर भी ग्रीस को भरना है, ठीक है दोस्तों। तो अब हम इसको ऊपर करना है, इसको आपने ऊपर करके और इधर से आपने इसको इसके अंदर ये ग्रीस भरनी है। ये दोस्तों इसके अंदर हमने डाल दिया और इस तरह बोल रहे हैं। तो ये देखिए दोस्तों डाल दिया। तो अब हम इसके अंदर भी इसको मिक्स करेंगे। तो दोस्तों ज़्यादा नहीं करनी है, बाहर निकाल दम बना दे, इतनी करनी ताकि इसके अंदर चले। तो अब दोस्तों हमने इसको फिट करना है। तो दोस्तों इसके अंदर आपने इसको नीचे से इसको आपने दबाना है, क्योंकि जब इसको आप घुमाएंगे तो नीचे से भी ये घूमेगा। तो इसको हल्का सा आपने हल्का सा हाथ रखना है, नीचे इसके हाथ रख कर फिर इसको आपने अच्छी तरह से टाइट करना है इसको। ये हमने टाइट कर लिया इसको और इसके अंदर इसके ऊपर इसका अपना नट लगा लेना है। तो दोस्तों अगर आपके पास सीएल ना हो तो गाड़ियों का जो स्पेयर पार्ट की दुकान है वहाँ पर से भी आपको मिल सकता है इजीली। गेयर ऑयल इसको बोलते हैं। इसके ऊपर इसका अपना डायल लगाएंगे, डायल लगाकर फिट करेंगे। जिस तरह आपने खोला उसी तरह इसको फिट करना है। इसके ऊपर डायल इसका अपना लगा लिया है, ठीक है। तो अब हम इसकी मीटर फिट करने से पहले आपको इसकी सुई के साथ केबल के साथ फिट करके आपको चेक कराएंगे कि क्या इसकी आवाज़ बंद हुई है नहीं हुई।
तो चलिए इसको टाइट करते हैं पहले। अब हम इसकी टायर को घुमा के चेक करेंगे कि वाकई इसकी आवाज़ बंद हुई नहीं हुई। तो दोस्तों ये देखिए बिल्कुल खामोश हो गया और आवाज़ भी नहीं कर रहा। और इसका ये जो हिस्सा है, ये वाला साइड वाला, ये देखें ये भी चल रहा है। तो अब इसको मज़ीद घुमाएंगे। तो ये देखें दोस्तों, ये बिल्कुल इसकी आवाज़ जो थी वो बिल्कुल स्मूथ हो गई है, ख़त्म हो गई है। तो अब हम इसको मीटर के साथ लगा कर वो फिर दोबारा आपको चेक कराते हैं। तो वीडियो के साथ जुड़े रहना है। तो अब हम इसको फिटिंग करेंगे। ये हमने इसका फिट कर लिया है। इसके पीछे जो इसके अपने पेच होते हैं, ये पेच आपने लगा लेने हैं। तो दोस्तों इसके बाद आपने यहाँ पर भी ग्रीस लगा लेनी है, ताकि यहाँ से भी कोई आवाज़ हो तो ये भी ख़त्म हो जाएगी। तो आपने यहाँ पर इसकी ग्रीस लगानी है। ग्रीस अगर आपके पास ना हो तो इंजन ऑयल भी आप इसके अंदर डाल सकते हैं। तो अब हम इसकी जो इसकी केबल है, केबल को फिट करेंगे। देख सकते हैं कि हमने इसकी व्हील को घुमाया तो इसकी आवाज़ बंद हो गई है। अभी इसको और घुमाएंगे, 30 की स्पीड पर पहुंचाएंगे और चेक करेंगे। तो दोस्तों ये देख सकते हैं, ये 30 की स्पीड पर चला गया और ये बिल्कुल इसकी जो आवाज़ थी ये ख़त्म हो गई है। तो आई होप कि दोस्तों आपको आज की हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ वाले लगे हुए बेल आइकन को प्रेस करें, ताकि नई आने वाली वीडियो आपको वक्त पर मिलती रहे। तो हाजिर होते हैं किसी और नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।